So today we will be discussing about the Mendeleev periodic table. So after the Dobinier trade, the Newland law was there. Now, since the Newland law of octave, it also suffers some types of limitations. Like it was only limited to the calcium, lighter elements सकता था. हाइड्रोजन की पोजीशन जो थी वो जस्टिफाई नहीं की गई. कोबाल्ट, निकल और आयरन की पोजीशंस जो थी दे वर नॉट एक्चुअली जस्टिफाइड. सो इन ऑर्डर टू रिमूव ऑल दीज ड्रॉबैक्स, इन ऑर्डर टू रिमूव ऑल दीज एनोमलीज ऑफ द न्यूलैंड लॉ, फर्दर द अरेंजमेंट, ओके, फर्दर द अटेम्प्ट इट वॉज मेड बाय द मेंडेलीव पीरियोडिक. मेंडेलीव इज ऑल्सो अ साइंटिस्ट, ओके. So he actually start working for the systematic classification of the elements, and when he started only 63 elements they were known. Okay, when he started actually only 63 elements they were known at that time. So he started making their relationship, he started finding some of the way in order to make a proper arrangement of these elements. But here one of the main and the important thing is this, that he doesn't take the elements simply in their elemental form. Usne yahan par ye dekha ki ye jo compounds hain, jo hamare paas 63 elements hain, ye kis tarah ke compound formation jo hai wo maximum kar rahe hain. Maximum matlab sare ke sare elements jo hain wo kis tarah ke compound mein majority ke sath participate karte hain ya majority mein form karte hain. So what he concluded कि ये जो सारे के सारे elements हैं ये maximum compound formation करते हैं with the oxygen and hydrogen. So he actually took the compounds of the oxygen and the hydrogen with these elements. तो इनके elements के जो oxides थे, ठीक है, और जो hydrides थे, तो mainly Mendeleev ने उनके ऊपर जो था वो focus किया. Right, because he want to study the physical and the chemical relationship between these elements. ठीक है, तो physically में तो हम उनकी physical appearance में आप उनकी ये देख सकते हैं कि elemental state में कैसे exist करते हैं, melting boiling point आ जाते हैं, उनकी oxidation states आ जाती हैं, valencies आ जाती हैं. Okay, chemically again we will be seeing the nature. ठीक है, कि किस तरह उनका behavior है, कैसे वो bonding में participate करते हैं, कैसे जो हैं वो electrons accept या lose करते हैं. तो यहाँ पर उन्होंने हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को मेन अपने एलिमेंट्स लेके जो बाकी एलिमेंट्स हैं जो इनके साथ कंपाउंड फॉर्मेशन कर रहे हैं तो उसके साथ उसने रिलेट करना शुरू किया. ओके, सो व्हाट ही डिड एक्चुअली, ही सर्च फॉर द ऑक्साइड्स एंड द हाइड्राइड्स. ऑक्सीजन के साथ उसके ऑक्साइड्स बनेंगे कंपाउंड्स के, और हाइड्रोजन के साथ हाइड्राइड्स बनेंगे. ओके, so he was so curious about their order, about their arrangement, that he pinned down all the properties of each and every single element. ठीक है, तो उसने एक एक single element की जो properties थी, जो behavior था, ठीक है, जो उनकी physical and chemical properties थी, तो उसने लिखनी शुरू की for each and every these 63 elements, and he pinned that on the wall. ठीक है, तो उसने वो एलिमेंट्स लिखी पेपर पे, उसको वॉल पे पिन करना शुरू किया. एंड एट दिस स्टेज ही एक्चुअली राइट डाउन ऑल द 63 एलिमेंट्स, देयर प्रॉपर्टीज, देयर बिहेवियर, एंड देन ही स्टार्टेड लुकिंग फॉर एन ऑर्डर. ठीक है, तो उस वो ऑर्डर लग गया उसने. अगेन ही एक्चुअली अरेंज देम अकॉर्डिंग टू द कंसेप्ट ऑफ एटॉमिक मासेस. तो ये अरेंजमेंट भी जो था ये भी किसके बेसिस पे था, एटॉमिक मासेस के बेस पे वो उनको क्या करने शुरू कर दिया, अरेंज करना शुरू कर दिया. ओके, सो व्हाट ही डिस्कवर्ड थ्रू ऑल दिस, तो आफ्टर विजुअलाइजिंग द ईच एंड इंडिविजुअल प्रॉपर्टीज ऑफ दीज एलिमेंट दैट इज बेस्ड ऑन देयर एटॉमिक मासेस, व्हाट ही सेड और व्हाट ही कंक्लूडेड, कि ये जो सारी फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज हैं, all the physical and the chemical properties of the elements they are the periodic function of their masses.
Now I have written some of the terms here. Periodic function. Periodic function. आपको you know what is periodic motion? The motion that repeats itself. उसको आप periodic motion कहते हो, ठीक है? तो similarly Mendeleev ने भी यही कहा कि इन properties के बीच में भी कुछ periodic trend है. ये properties जो हैं वो अपने आप को repeat करती हैं. Okay? ये जो फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज हैं ये अपने आप को रिपीट कर रही हैं. जैसे आपने कल न्यूलैंड लॉ में पढ़ा दैट आफ्टर ईच एंड एवरी सेवेंथ जो है आपके नोट के बाद जो एट नोट है वो फर्स्ट वाले को रिजेंबल कर रहा है. ओके, सो इन दिस केस ऑल्सो यहाँ पर उसने ये कहा कि इनकी जो प्रॉपर्टीज हैं ये बार बार रीअक्कर कर रही हैं. ओके, दे आर रीअक्करिंग, दे आर रिपीटिंग देमसेल्फ. Okay, there is repetition of these properties. So any word you can use. Reoccurring of these properties, repetition of these properties, the properties they are repeating themselves. Okay, so periodically, periodically means after some of the regular intervals. थोड़े से regular intervals के बाद ही properties जो हैं वो दोबारा से अपने आप को क्या करती हैं, repeat करती हैं. ओके, और ये सारा कुछ उसने किसके बेसिस पे डिटरमिन किया है, एटॉमिक मासेस के बेसिस पे कहा है उसने. ओके, सो व्हेन वी आर एक्चुअली क्लासिफाइंग द एलिमेंट्स बेस्ड ऑन देयर एटॉमिक मासेस, जो इनकी फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज हैं इन एलिमेंट्स की, ये अपने आप को क्या करेंगी, एक रेगुलर इंटरवल के बाद अपने आप को रिपीट करेंगी. ओके, इज दिस क्लियर बेटा? तो जो सिमिलर प्रॉपर्टीज हैं, जो सिमिलर प्रॉपर्टीज वाले एलिमेंट्स हैं, ठीक है, तो फिर उनको हमने एक तरफ क्लब किया और जो बाकी वाले हैं उनको दूसरी तरफ क्लब करना शुरू किया. क्लियर टिल नाउ बेटा? तो यहां से जो कुछ ग्रुप्स थे और ही स्टार्टेड एक्चुअली डिवाइडिंग देम इन सर्टेन ग्रुप्स इन सर्टेन फैमिलीज. तो अभी मैंने जैसे आपको बताया कि ऑक्सीजन फैमिली है, हैलोजन फैमिली है, ठीक है, तो उसने भी ऐसे इनको क्लासीफाई करना शुरू किया कि ये सारे एक तरह के हैं, तो इन सब की एक फैमिली बनती है, इन सब का एक ग्रुप बनता है. ओके, जो डिफरेंट है उनको दूसरी फैमिली में रखा गया, उनको दूसरे ग्रुप में किया गया. राइट? हाँ जी बेटा, क्लियर है? सो आफ्टर हिज डिस्कवरी ऑफ दिस, तो उसने एक रफली टेबल दिया हमें. ओके, दैट वाज कॉल्ड एज मेंडेलीव पीरियोडिक टेबल. सो व्हाट ही डिड इन दैट टेबल, तो जैसे मैंने अभी आपको बताया, उसने फैमिलीज में उनको अरेंज करना शुरू किया, उसने ग्रुप्स में उनको अरेंज करना शुरू किया. सो ही गेव सम ऑफ द ग्रुप्स एंड पीरियड्स. व्हेनेवर वी आर कंसर्न्ड विद द पीरियड्स, सो दीज पीरियड्स दे आर द हॉरिजॉन्टल रोज. पीरियड्स क्या होते हैं आपके, दे आर द हॉरिजॉन्टल रोज. रोज बनी हुई ना आपकी. ओके, सो दीज पीरियड्स दे आर नोन एज द हॉरिजॉन्टल रोज. ओके, एंड सिमिलरली वी आर हैविंग द ग्रुप्स. तो ग्रुप्स जब हमने देखने हैं तो हमने ऐसे मूव करना है, और ऐसे यू नो दिस इज अ वर्टिकल अरेंजमेंट. ओके, और ऐसे आपके क्या बनते हैं, कॉलम्स बनते हैं. So he actually gave the concept of groups and periods. Okay, what he did, he gave the concept of groups and period, where he classified these elements in the six period and in the eight groups. Anshika, what he did actually, तो उसने सारी चीजों को observe किया. He see that कि कुछ जो आपके एलिमेंट्स हैं वो अपने आप को रिपीट कर रहे हैं. देयर इज रेपिटेशन ऑफ द प्रॉपर्टीज ऑफ दीज एलिमेंट्स. सो व्हाट ही स्टार्टेड, अब उसने क्या करना था, सॉर्टिंग करनी थी, उनको अरेंज करना था. ठीक है, तो अरेंजमेंट में उसने देखा कि ये जो सारे एलिमेंट्स हैं ये एक तरह से बिहेव कर रहे हैं. ओके, तो उनको एक फैमिली में, उनको एक ग्रुप में अरेंज करना शुरू कर दिया उसने. तो ये जो वर्टिकल कॉलम्स हैं आपके, ठीक है, जैसे मैं यहाँ पर एलिमेंट्स ऐसे लिखूंगी लाइक दिस, जैसे मैंने लिथियम का लिखा, लिथियम, सोडियम, पोटाशियम, तो ये आप नीचे नीचे एलिमेंट्स लिखते हो जो, ठीक है, तो इसने यहाँ पर क्या कह दिया, ग्रुप्स कहा इनको, एंड दे आर द वर्टिकल कॉलम. वर्टिकल है प्लस कॉलम्स की फॉर्म में है. एंड ही क्लासिफाइड दीज ग्रुप्स एज सिक्स. ग्रुप्स के अंदर उसने दो सब ग्रुप्स भी बनाए हैं. देयर आर
two subgroups also in his periodic table, which we called them as A and B. And in his periodic table, he made six periods, and the periods are basically the horizontal rows that are present in the periodic table. So, jab bhi main aise move karungi, if I am moving like this, so that means I am moving along the period. And if I am moving like this, niche ki taraf, this is the movement along the period. और अगर मैं नीचे की तरफ जा रही हूं, दैट इज द मूवमेंट डाउन द ग्रुप. ठीक है जी. तो इस तरफ जब हम मूव करेंगे लाइक दिस इन अ हॉरिजॉन्टल वे, सो दैट विल बी द पीरियड. एंड इफ आई एम मूविंग लाइक दिस, सो दैट विल बी द ग्रुप. ओके, सो ईच ग्रुप इज फर्दर क्लासिफाइड और सब डिवाइडेड इनटू द फर्दर ग्रुप्स एज ए एंड बी. तो इस अकॉर्डिंग उसने अपना पीरियोडिक टेबल दिया, जहां पर उसने सिर्फ कंपाउंड फॉर्मेशन देखे हैं विद द ऑक्सीजन एंड द हाइड्रोजन. सो ही ओनली कंसीडर द कंपाउंड्स ऑक्साइड्स एंड द हाइड्राइड्स अकॉर्डिंग टू विच ही फर्दर क्लासिफाइड हिज पीरियोडिक टेबल. ओके, एंड हिज पीरियोडिक टेबल इट वॉज अ ह्यूज सक्सेस एट दैट टाइम इन 1872. सो इट वॉज ऑल्सो पब्लिश्ड इन द जर्मन जर्नल. तो जर्नल में भी उसका ये जो पीरियोडिक टेबल था दैट वाज पब्लिश्ड. ओके, बिकॉज देयर वाज सम ऑर्डर, जो मैक्सिमम यहाँ पर जो एक ऑर्डर, जो एक स्टेबिलिटी जो थी, ठीक है, अरेंजमेंट जो था, वो मैक्सिमम इस पीरियोडिक टेबल में क्लासिफाई किया गया. राइट, ओके, सो लेट्स सी द मेंडेलिव पीरियोडिक टेबल हियर. कैन यू सी बेटा? Can you see the Mendeleev periodic table? देखिए, so he has classified group, eight groups हैं. Can you see 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8? हाँ जी, yes, no, बेटा. Okay. चलिए, उसके बाद देखो, here he have written oxides and hydroxide. तो उसने hydroxides और oxides जो हैं, उन elements के लिए हैं, where R is the element. ठीक है, आर जो है वो यहाँ पर एलिमेंट सिंबलाइज कर रहे हैं, जैसे Li2O जो फर्स्ट ग्रुप का लिखा है उसने R2O. तो यहाँ पर जो फर्स्ट में मेंबर्स हैं, आप देख सकते हो लिथियम, सोडियम, पोटाशियम, तो इनके ऑक्साइड्स का क्या फॉर्मूला होगा? Li2O होगा. सोडियम के ऑक्साइड का फॉर्मूला Na2O होगा. ओके, सिमिलरली हाइड्राइड्स NaH बन जाएगा, LiH बन जाएगा. इफ वी मूव टू दिस थर्ड एंड फोर्थ, थर्ड वाला देखो, फॉर द थर्ड ग्रुप यहाँ पर ये बोरोन फैमिली कह रहा है. ठीक है, सी बोरोन एल्यूमिनियम. तो जब आप एल्यूमिनियम का ऑक्साइड लिखते हो, आप लिखते हो ना Al2O3. यस, यू राइट Al2O3 कि नहीं? यस, नो? ओके, सो इन दिस वे ही क्लासिफाइड. अब देखो, कार्बन का ऑक्साइड CO2 बन जाएगा, नाइट्रोजन N2O5, P2O5. ओके, सिमिलरली ऑक्सीजन का ऑक्साइड्स हैं, सल्फर के, सल्फर SO3, SO2 लिखते हैं हम. सो इन दिस वे ही क्लासिफाइड इज पीरियोडिक टेबल. कैन यू सी द पीरियड्स? छह पीरियड्स हैं. ठीक है, so he has left some of the gaps also, so some gaps they were also left predicting the new elements. So this is all about the Mendeleev periodic table. Okay, have you all seen the periodic table? तो उसकी classification मैंने अभी आपको दिखा दी है, groups हैं, periods हैं, कैसे hydroxides और oxides जो थे वो arrange थे. और आपने ये भी देखा होगा कि जो elements हैं वो A B करके side sides पे लिखे हुए हैं. Some are classified under the subgroups of A and some are classified under the subgroups of B. Okay, now moving to the next is achievements. So with his periodic table, he was actually able to give a systematic way of arranging these elements in a very effective way. Okay, and he boldly leave gaps for some of the new elements.
तो न्यूलैंड की जो पोजीशन की जो अजम्पशन थी, ठीक है, न्यूलैंड लॉ में जो उसने अजम्पशन की थी कि और एलिमेंट्स जो हैं वो डिस्कवर नहीं होंगे, दैट वाज एक्चुअली ओवर रूल्ड. यहाँ पर उसने बोल्डली स्पेसेस रखी हैं, ठीक है, एंड ही सेड दैट हेयर द न्यू एलिमेंट्स दे विल बी डिस्कवर्ड, एंड व्हेन दे विल बी डिस्कवर्ड दे विल बी प्लेस इन दीज पर्टिकुलर गैप्स इन दीज पर्टिकुलर पोजिशंस. ओके, सो सबसे पहले ही गिव द सिस्टमैटिक स्टडी. तो हमारे पास एक सिस्टम आया है, हमारे पास एक ऑर्डर आया है जहां पर हमने इन एलिमेंट्स की स्टडी की. ओके, सो दिस वाज हिज फर्स्ट अचीवमेंट. सेकेंडली, क्लासिफिकेशन जो थी वो एटॉमिक मासेस के बेसिस पे की थी. तो एक एटॉमिक प्रॉपर्टी, एक हमारे पास पीरियोडिक प्रॉपर्टी आ रही थी. There was periodicity. Periodicity is basically the repetition of the properties of the elements. After regular intervals. So he actually gave the periodicity property where he actually discovered or he took the atomic masses, right? And based on the study of his atomic masses, he said that some of the properties, they are repeating itself at some regular intervals. And this repetition of the properties, he called this property as periodicity. ठीक है, उसको उसने क्या कहा, periodicity कहा, right? Again, there was based on the Mendeley periodic table, he actually gave some of the suggestions for the correction of the atomic masses also. So atomic masses ki correction bhi ki gayi Mendeley periodic table ke according. So Mendeley, he actually corrected some of the atomic masses, like beryllium ka atomic mass 13.5 tha, wo correct kiya gaya to 9. Okay. So the beryllium, the atomic mass of the beryllium, it was corrected from 13.5 to 9. So similarly, baki bhi elements hain jaise gold, indium, platinum, okay, inke bhi jo atomic masses the, wo correct kiye Mendeleev ne. Next, coming to the next, jo maine bataya aapko that the main and the important thing of this periodic table was he left some of the gaps, he left some of the spaces, okay. So why he left those spaces? Because he predict the new elements. So there was prediction of new elements that was based on this Mendeleev periodic table. Okay. So initially we were actually known about the aluminium, silicon and boron. At that time, aluminium, silicon and boron, they were actually known. तो इनके नीचे उसने क्या किया, ही लेफ्ट सम ऑफ द स्पेसेस. अब उसको एलिमेंट्स तो पता नहीं थे, ओके, अब उसको एलिमेंट्स तो पता नहीं थे, तो उसने क्या कहा कि यहाँ पर जो नेक्स्ट एलिमेंट्स आएंगे, ही मार्क्ड देम विद सम ऑफ द नेम लाइक ई के ए, ओके, ही मार्क्ड देयर नेम्स लाइक ई के ए, दैट द एलिमेंट्स दैट विल बी फर्दर इन द एल्यूमिनियम. ठीक है, जो एल्यूमिनियम के आगे एलिमेंट्स लिखे जाएंगे वो उसने किस नाम से दिए हैं, ई के ए एल्यूमिनियम से. ओके, अब उसको एलिमेंट तो पता नहीं था, तो उसने ये कह दिया कि जो एलिमेंट यहाँ पर डिस्कवर होगा वो एल्यूमिनियम की तरह ही बिहेव करेगा, एंड द एलिमेंट दैट वॉज डिस्कवर्ड फर्दर इट वॉज गैलियम. तो अपनी तरफ से उसने प्रेडिक्शन में ई के एल्यूमिनियम कह दिया. ओके, सो लेटर ऑन व्हेन द डिस्कवरीज वर देयर, तो जो एलिमेंट न्यू डिस्कवर हुआ दैट वाज गैलियम. सिमिलरली फॉर द सिलिकॉन, अगेन द एलिमेंट ही टर्म्ड एज ई के ए सिलिकॉन. ओके, और यहां पर जो एलिमेंट डिस्कवर हुआ दैट वाज जर्मेनियम. मतलब जो नेक्स्ट पोजिशन जहां पर उसने गैप्स छोड़े थे आफ्टर द सिलिकॉन, आफ्टर द एल्यूमिनियम, तो उनकी जगह जो नेक्स्ट एलिमेंट्स आए हैं
उनको उसने नाम दिया, अपनी तरफ से उसने ई के ए सिलिकॉन कह दिया, वेयर ई के इज अ संस्कृत न्यूमेरिकल, संस्कृत में वर्ड है, संस्कृत न्यूमेरल है, ठीक है। तो उसके बाद जो ओरिजिनल एलिमेंट्स डिस्कवर हुए हैं, दे आर द जर्मेनियम फॉर द सिलिकॉन, एल्यूमिनियम के नीचे गैलियम आया, एंड सिमिलरली बोरोन के लिए देयर वॉज द नेक्स्ट एलिमेंट स्कैंडियम। सो जो उसने स्पेसेस छोड़ी थी उनकी जगह ये नए एलिमेंट्स जो थे देवर डिस्कवर्ड, ओके। एंड वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग दैट ही द नोबल गैसेस, द पोजीशन ऑफ द नोबल गैसेस दैट वॉज सिमिलरली इफ यू टॉक अबाउट द नोबल गैसेस, ओके। तो नोबल गैसेस की सबसे पहले डिस्कवरी नहीं हुई थी एट दैट टाइम व्हेन द मेंडेलीफ ही एक्चुअली गेव दिस पीरियोडिक टेबल। सो नोबल गैसेस देयर डिस्कवरी वॉज डन लेटर ऑन। तो उसका ये बेनिफिट हुआ इस पीरियोडिक टेबल का कि नोबल गैसेस जो थे वो एक सेपरेट ग्रुप था, एक सेपरेट फैमिली थी, तो उनको एडजस्ट करने के लिए इस पूरे पीरियोडिक टेबल को हलाना नहीं पड़ा, ठीक है। द नोबल गैसेस इट वॉज अ सेपरेट फैमिली, अ सेपरेट ग्रुप, राइट। The noble gases, they were actually discovered lately, बाद में discover हुए जब Mendeleev ने ये table दिया, okay? And one of the speciality of this table was कि यहाँ पर उसने group classification की थी कि हर एक की different different families दी थी, तो जो noble gases थे वो easily यहाँ पर क्या हो गए, accommodate हो गए, बाकी periodic table को हलाना नहीं पड़ा, ठीक है। तो उसके कारण ये जो थे विदाउट डिस्टर्बिंग द अदर एलिमेंट्स द नोबल गैसेस देयर पोजीशन वाज इजीली सेटल्ड, राइट। सो दीज आर ऑल द अचीवमेंट्स, दीज फाइव आर द अचीवमेंट्स ऑफ दिस मॉडर्न मेंडेलीफ पीरियोडिक टेबल। नाउ कमिंग टू द लिमिटेशन पार्ट, अगेन दिस पीरियोडिक टेबल इट ऑल्सो सफर सम ऑफ द लिमिटेशंस। Firstly, there was the chaos of the position of hydrogen. Position of hydrogen was a diplomatic situation here. क्योंकि जो हेलोजन, जो हाइड्रोजन है वो एल्कली मेटल्स को भी रिजेंबल करता है, that are having one electron in their valence shell, and it also resembles the halogens that need one electron to complete octet. Okay, so दोनों तरफ से ये जो हाइड्रोजन था वो स्टेबिलिटी एक्वायर कर सकता है, एल्कली मेटल्स की तरह बिहेव करके भी, हैलोजन्स की तरह बिहेव करके भी, ओके। हाइड्रोजन को इनिशियली उसने 1B ग्रुप में रखा था, ओके। Hydrogen, it was actually placed in the group 1B, where it was actually resembling with the 1A, that is the alkali metals को resemble कर रहा था, and 7A, जहाँ पर ये halogens को भी resemble कर रहा था, right? तो यहाँ पर उसकी जो position थी वो क्या हो गई, different हो गई, right? So अब उसको समझ नहीं आ रहा था whether it is resembling with the alkali metals or whether it is showing its resemblance with the halogens. Okay, so the position of the hydrogen that was not correct firstly, right? Second, position of isotopes. Now you know isotopes of 9th standard mein padh ke aaye ho. Isotopes, they are having the same atomic number but they are having the different atomic mass. तो यहाँ पर जो isotopes हैं आपके उनके atomic masses जो हैं वो क्या हो जाते हैं, different हो जाते हैं। तो अगर उसने अपने टेबल में कंसेप्ट एटॉमिक मासेस का लिया है, ओके ओके, आई विल बी रिपीटिंग, फॉर द पोजीशन ऑफ हाइड्रोजन मेंडेलीव ही एक्चुअली प्लेस्ड द हाइड्रोजन इन फर्स्ट बी ग्रुप। मैंने बताया ना ग्रुप्स की क्लासिफिकेशन थी, सब क्लासिफिकेशन है 1A 1B, ओके। वेयर द एल्कली मेटल्स दे वर प्लेस्ड इन 1A, लिथियम सोडियम पोटेशियम
ठीक है, ये अल्कली मेटल्स हैं, इनको उसने फर्स्ट ए में रखा. एंड सिमिलरली ही पुट द हैलोजन्स इन सेवेंथ ए ग्रुप. ओके, नाउ हाइड्रोजन इज शोइंग रिजेम्बलेंस विद बोथ ऑफ दीज. अगर वो अल्कली मेटल की तरह बिहेव कर रहा है तो इट कैन लूज दैट वन इलेक्ट्रॉन, ठीक है, जैसे लिथियम सोडियम पोटेशियम करते हैं. सी, हाइड्रोजन के पास वन इलेक्ट्रॉन है, लिथियम के पास भी वैलेंस इलेक्ट्रॉन वन है, सोडियम के पास भी वैलेंस इलेक्ट्रॉन वन है, तो ये तीनों जो है वो अपना एक एक इलेक्ट्रॉन दे के स्टेबिलिटी एक्वायर कर सकते हैं. तो यानी कि हाइड्रोजन जो है वो एल्कली मेटल्स को रिजेंबल करता है. ओके, एंड इफ आई टेक अबाउट द एग्जाम्पल ऑफ हैलोजन्स, हैलोजन्स में क्या होता है, फ्लोरीन, फ्लोरीन का एटॉमिक नंबर 9 है, 27, इट नीड्स वन इलेक्ट्रॉन टू कंप्लीट इट्स ऑक्टेट, ठीक है. तो सिमिलरली अगर हाइड्रोजन भी एक इलेक्ट्रॉन ले लेगा तो उसका डबलेट कंप्लीट हो जाएगा, राइट, उसका डबलेट कंप्लीट हो जाएगा. सो इट्स पोजीशन वाज नॉट एक्चुअली स्पेसिफाइड, रखा उसको फर्स्ट बी में था, बट वो इन दोनों को रिजेंबल कर रहा था, एल्कली मेटल्स को भी, हैलोजन्स को भी. अब हैलोजन्स जैसे आपके मॉलिक्यूल्स बनाते हैं, ठीक है, Br2, वैसे ही जो हाइड्रोजन है इट कैन ऑल्सो फॉर्म H2 मॉलिक्यूल, हाइड्रोजन कैन ऑल्सो फॉर्म H2 मॉलिक्यूल. हेयर द पोजिशन ऑफ हाइड्रोजन इट वॉज नॉट सुटेबल. ओके, अब क्लियर हुआ बेटा,